तो आज हम लोग एक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन IFB का हम लोग इसका मैकेनिज्म बोले तो जो गियर बॉक्स होता है वो चेंज करने वाला है। मतलब ये जो गियर बॉक्स और मैकेनिज्म ख़राब होता है उसकी वजह से क्या क्या होता है, कभी कभी आवाज़ काफ़ी करता है या कभी कभी क्या होता है जो गियर बॉक्स मैकेनिज्म होता है वो वॉशिंग मशीन जब आप स्पिन मोड में होता है तो आप ये आवाज़ काफ़ी हो जाता है। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि स्पिन नहीं घूमता, वॉश तो चल जाता है लेकिन स्पिन नहीं घूमता। हम लोग इसी IFB वॉशिंग मशीन का काफ़ी तेज़ आवाज़ आ रहा था, जैसा लग रहा था कोई चीज़ जैम या कोई चीज़ टूट गया है, इसी का आवाज़ आ रहा। तो हम लोग इसका मैकेनिज्म चेंज करेंगे। मैकेनिज्म बोले तो क्या होता है, इसको देखा दो, ये है मैकेनिज्म का सिस्टम क्या है। सिस्टम ये है, जब वॉश में चलेगा तब ये सिर्फ ये घूमेगा, जब वॉश में चलेगा सिर्फ ये घूमता है। और जब स्पिन मोड में जाता है तो क्या होता है, ये जो ब्रेक है ब्रेक खुल जाता है और पूरे ड्राम को घुमाने लग जाता है। तो ये है मैकेनिज्म है। देखिए ये मोटर के साथ बेल्ट होता है, ये घुमाता है मोटर। और ये है बॉक्स, गियर बॉक्स भी बोला जाता है। अगर स्विमिंग होता तो ये गियर बॉक्स होता, बट ये है IFB टॉप लोडिंग का मैकेनिज्म। इसको हम लोग चेंज करने वाला है। तो आप भी चेंज कर सकते हो, लेकिन आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा चेंज करने के लिए। तो फुल वीडियो देखिए कि हम लोग कौन सा प्रोसेस में इसको चेंज कर रहा है। तो चलो देखते हैं वीडियो। तो हमने इसका जो ड्राम हम लोग ने निकाल दिया है, इसके अंदर एक ड्राम होता है जो घूमता है, उसको निकाल दिया। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, इसको पीछे से इसको मैकेनिज्म को निकाल देंगे। तो मैकेनिज्म को निकालने के लिए तो आप मशीन को थोड़ा लेटा लीजिएगा और इसका नीचे देखिए, हम लोग ये पुराना वाला मैकेनिज्म है। पहले हम लोग मोटर को खोल लेंगे, फिर धीरे धीरे सब खोल के मैकेनिज्म को निकाल लेंगे। ये मैकेनिज्म निकालने के लिए आपको क्या चाहिए, गोटी चाहिए, ऐसा टी रेंच चाहिए जिससे आप मैकेनिज्म को निकाल सकते हो। तो देखिए ये है आपका, तो फिर 13 नंबर की गोटी चाहिए। ये 13 नंबर की गोटी है। अच्छा, मोटर को खोल देखिए, नाट खोल दिया मैंने। ये है मेन मोटर है जो ड्राम को गियर बॉक्स को घुमाने का काम करता है। यहाँ भी खोल लेंगे सारे। ये भी गोटी से खोल लेते हैं। ये खोल दिया नट। मशीन को थोड़ा घुमा लेता हूँ। क्या होगा इसमें खोलने के लिए, धीमे अच्छे बना तो मोटर को खोल दिया और
ये है मोटर है जो घुमाता है ड्रम को। ये है मैकेनिज्म है। हमेशा गोटी चाहिए खोलने के लिए। अच्छा, ये हमने मैकेनिज्म को खोल दिया, ये ख़राब है। इसकी जगह पे हम लोग नया लगाएंगे। नया लगाने से पहले कपड़ा से हम लोग इसको जरा सफाई कर लेंगे, तो पानी यहाँ पे कोई कचरा ना रहे। पानी से साफ करेंगे इसको, तो पानी लीक करेगा तो कुछ नहीं होगा। पानी लीक करेगा, हम लोग इसको यहाँ पे लगाएंगे।